माहिरा खान, जी हाँ, आज हम क्लास लगाएंगे, मेरा मतलब है बात करेंगे पाकिस्तानी मोस्ट टैलेंटेड एक्ट्रेस माहिरा खान के बारे में। तो खामखा से ऑफेंड होने की ज़रूरत नहीं है, ये वीडियो सिर्फ एंटरटेनमेंट के पर्पज से बनाई गई है। एंटरटेनमेंट एंटरटेनमेंट एंटरटेनमेंट। तू पास इतने मेरे जैसे तेरा दिल। इमोशनल होना मना है, जैसा कि हमारे चैनल का मकसद सिर्फ आपको एंटरटेन करना है। इससे सेहत भी अच्छी रहती है और मिजाज भी। लो जी, हस्बे आदत हम फिसल चुके हैं पहली सीढ़ी से ही और पहुंच गए हैं कहीं के कहीं। तो आते हैं पॉइंट की तरफ। वैसे तो किसी के जाती मामले में दखल देना मुझे बिल्कुल भी पसंद नहीं है, लेकिन हर दूसरे अवार्ड शो में छोटे छोटे कपड़े पहनकर सूटे पर सूटा लगाना तो किसी का जाती मामला नहीं हो सकता ना, हैं जी? हाँ जी, हों भी जब आप सेलिब्रिटी और खुद को समझे भी पाकिस्तान की सबसे ज़्यादा रिप्रेजेंटेटिव एक्ट्रेस, तो इतने सूटे भी आप पर सूट नहीं करते जनाब। वैसे भी 35 साल की चंगी भली पक्की उम्र में भी जब ये इठला के काकी बनती है तो कसमें मुझे खामखाई मौत पड़ने लगती है। इसकी कोई भी फिल्म उठा के देख लो, 7 दिन मोहब्बत इन, रईस, बोल, हर फिल्म में इतनी फारिग एक्टिंग कि फिल्म के स्टार्ट होते ही बंदे को नींद आने लगती है। एंड तक अपने 3 घंटे ज़ाया करने के चक्कर में गम से अदमुआ होकर बंदा फौत होने वाला हो जाता है। बिलीव मी, यही बात बेचारे फरदौस जमाल के आउट है कि भाई ये हीरोइन टाइप स्टफ नहीं है, बहुत मीडियोकर सी एक्ट्रेस है और एज ज़्यादा होने की वजह से डिस्को आंटी को अम्मी जी के रोल करने चाहिए। तो पाकिस्तान में बंदा सच्ची गल करके जाए कितने। पूरी फिल्म इंडस्ट्री ते ड्रामा इंडस्ट्री ने तलवारें निकाल ली, बस फिरदौस साहब का सर कलम करने की कसर ही बाकी रह गई थी। खैर, नई चीज़ सुनो, 2 साल पहले न्यूयॉर्क में छोटी सी फ्रॉकी पहने वो जो निक्के भिरा जैसा रणबीर कपूर है, उसके साथ हस्बे आदत बाजी की सूटों वाली जो वीडियो वायरल हुई थी तो कई दिल जले। अभी तक उसका गम भूले नहीं है कि एक नया कट्टा खुल गया। जी, सदा की वेली और हासिद मिजाज जो हाउस वाइफ्स हैं उसको इसने एक नया दुख दे दिया है। मोहतरमा कहती है मैंने कभी खाना नहीं बनाया, रोटी पराठा बनाना तो मुझे बिल्कुल नहीं आता। सच्ची मेरे तो अपने सीने पर सांप लौट के रह गए सुन के, इतनी मासूमियत। अल्लाह अल्लाह, इस बात की गवाही वो मॉर्निंग शो वाली फरा भी देगी जिसने अपना हासा मुश्किल से कंट्रोल किया हुआ था। बताओ, वो जो इतने साल अमेरिका में वॉशरूम क्लीनिंग करती थी और पोछे मारती थी, उसका क्या? झूठी बात यहाँ पर ख़त्म नहीं होती। पीसा अवार्ड में जो नया कट्टा खुला है उसके बारे में पता चला नहीं? चलो बताती हूँ। मीरा जी के साथ इसकी कैट फाइट का किस्सा। ये जो मीरा जी है ना, ये भी अपनी तर्ज का एक अनोखा सा केस है। हर वक्त सस्ती शोहरत हासिल करने के लिए माहिरा खान के खिलाफ कमर कसे रखती है। कभी उसकी उम्र पर क्रिटिसाइज, कभी उसकी एक्टिंग पर, कभी उसकी शक्ल सूरत पर। और वो कॉल मीरा जी के माहिरा खान एक मुकम्मल तौर पे फेक एक्ट्रेस है। दसो, माहिरा ने कभी भी मीरा को भाव नहीं दिया, लेकिन पीसा अवार्ड में आखिरकार मीरा जी को पकड़ लिया और खूब आड़े हाथों लिया। बस इतना ही, और आज की इस वीडियो को यहीं ख़त्म करती हूँ। कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना कि तुम लोगों को माहिरा खान की धुलाई सफाई कैसी लगी। डू सब्सक्राइब माई चैनल एंड डोंट फॉरगेट टू हिट द बेल आइकन टू पुट योर नोटिफिकेशन ऑन। टिल देन टेक केयर, बाय बाय, अल्लाह हाफिज। अपनी जरा सुन यारा, दिलदार वे मर जावा तेरे प्यार पे, तेरे सदके मेरी जान मेरी जान। सुन यारा, दिलदार वे मर जावा तेरे प्यार पे, तेरे सदके मेरी जान मेरी जान।